الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم سيد الأمين شافئ المذنبين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الأجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المعدن الجود والكرم وعلى آله وأصحابه بارك وسلم يا سلام الحمد لله سب سے پہلے اتنی خوبصورت عظیم محفل اور اس کو سجانا اس کا انعقاد کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ اہل خانہ کو اس کی برکت عطا فرمائے تمام آئے مہمان گرامی جمیع کو اللہ تبارک و تعالیٰ خصوصاً اس کی برکات اور اللہ تعالیٰ اپنے اس محفل میں جو ہم اپنے رب کریم اور اس کے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور کاملین اور صالحین کا جو ذکر کریں اللہ تعالیٰ اسے ہماری نجات کا ذریعہ بنا. مختصراً وقت بھی بہت آپ دیر سے منتظر بھی ہیں. مثنوی شریف کوشش کروں گا کہ قرآن کریم آج درس قرآن ہے تو اس میں مختصراً اور اس سے قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے قرآن کریم کی فہم کے ان موتیوں کو چننے کے لیے مولانا روم کی مثنوی سے انشاءاللہ یعنی مولانا روم کو اس وقت ہم بطور جوہری دیکھیں گے. اور ایک معروف اور مشہور مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مقولہ ہے. آپ فرماتے ہیں آپ سے کسی نے فرمایا کہ مثلا آج ہم سے بھی سوال ہوتا ہے کہ جو تعلیم ہے اور جو درس گاہیں ہیں انسٹیٹیوٹس ہیں جو علم کے گہور و مراکز ہیں ان کے اندر تبدیلی لانے کی ضرورت ہے. صحیح آج بھی ہر دور کا یہ سوال ہے ہر دور کا. تو مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کے جو زمانہ ہے رومی کا وہ آج سے 700 سال بیک. صحیح اور اس وقت میں رومن امپائر چل رہی ہے. صحیح اور ایک طرف سلجوک امپائر چل رہی ہے. صحیح تو مولانا روم اس زمانے میں بھی آپ سے یہ سوال ہوا تو آپ نے اس کا ایسا جواب عنایت کیا کہ جو ہر دور میں ہر ایجوکیشنل جو ایشوز ہیں ان کا ایک سولوشن. سوال یہ ہوا کہ تعلیم کو جدید کرنا ہے اور اس جو درسگاہ کے اندر جو سلیبس ہے جو نصاب ہے اس میں دور حاضر کے مطابق تبدیلی لانے کی ضرورت ہے تغیر لانے کی ضرورت ہے فرق لانے کی ضرورت ہے انقلاب لانے کی ضرورت ہے. تو مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جملہ فرمایا آپ نے ایک چھوٹی سی مثال دی آپ نے فرمایا کہ ایک شخص کو کیمیا گری کا بڑا شوق تھا. فی ہی ما فی ہی یہ آپ کی کتاب ہے اس کے اندر یہ آپ نے سارا فلسفہ بیان کیا ہے. تو اس کو کیمیا گری کا شوق تھا کہ وہ سون تعمیر کرے سونا تعمیر کر سونا جو ہے وہ بنائے گولڈ یعنی کہ تو وہ الکیمسٹ تھا جیسے دا الکیمسٹ معروف جو بک بھی ہے وہ اسی تلاش میں سونے کی تلاش میں نکلتا ہے کہ وہ اسے کیمیا گری سیکھنی ہوتی ہے. تو بہرحال وہ شخص اس کو کچھ مینوسکرپٹس ملے کچھ قدیمی جو اس کے پاس نسخے آئے جس کے اندر وہ کیمیا گری اور اس کے جو ہے وہ ترتیب بیان تھی اسے وہ لے کر پھر اس نے اس چیز کو تھوڑا ظاہر ہے اپنے سمجھ کے مطابق اسے پڑھا دیکھا لیکن اسے سمجھ نہیں آیا. پھر اس نے تھوڑی ریسرچ شروع کی تو اسے آلات جو سونے بنانے میں استعمال ہوتے ہیں کیمیا گری کے اندر استعمال ہوتے ہیں وہ آلات بھی اسے پتہ چلے. تو اس نے کیا کیا کہ اس کا ایک دوست تھا وہ بڑا کیونکہ یہ راز کی بات تھی کیونکہ اسے اس کو آؤٹ بھی نہیں کرنا تھا اور کسی ایسے ہاتھوں میں بھی نہیں دینا تھا جو اس کا غلط استعمال کرے اور یہ شے ایسے بھی چلی جائے.
तो उसने क्या किया, वो अपने दोस्त के पास ले गया और वो जो आलात थे, जो टूल्स थे सोने बनाने के, और जो वो कीमियागरी के नुस्खाजात थे वो भी ले गया, और जो अपने पास उसके पास अनबन जो तालीम उसकी जो से रिसर्च थी वो भी उसे बता। उस दोस्त का जो काम पेशा था वो ये था कि वो जूता बनाया करता था, वो एक मोची था। तो मौलाना रूम फरमाते हैं कि क्यों पेश है आमद, जब उसे उसके पास वो आए और सारा कुछ सामने दिया और फिर कहा कि देखो राज की बात है, ये सारा मैं तुम्हें एक जिम्मेदारी से कि तुम मेरे सबसे करीब दोस्त हो, अब तुम इससे ये करोगे कि तुम इसको इस्तेमाल करके तुम बड़े स्किलफुल हो, हुनरमंद हो, तुम अपने हाथों से जो है वो हुनर दिखाते हो, तो तुम मुझे इससे जो है सोना बना के दो। तो मौलाना रूम फरमाते हैं तो उसने कहा कि हजार कोशिशी, मैं अगर हजार कोशिशें भी करूं, जर नखा हम साख्त, मैं सोना तो नहीं बना सकता, लेकिन हाँ मैं एक बात ज़रूर कहता हूँ कि मैं इन तमाम आलात को इस्तेमाल कर कर, इन नुस्खाजात को पढ़ कर, इस तालीम को लेकर, इस सब को जोड़ कर, और अपने जो स्किल है, जो मेरा हुनर है, जो मेरा पेशा है, उस सारे तजुर्बे को इसमें मिलाकर अगर कम से कम जो मैं तुम्हें बना के दे सकता हूँ तो वो एक चमड़े का जूता बना के दे सकता हूँ, बस इससे आगे नहीं होगा। तो फिर मौलाना रूम ने शिकायत के बाद उसका जो अखज़ निकाला वो क्या था, वो फरमाया कि जो आलात हैं, जो टूल्स हैं, जो उसकी तालीम है, उसकी जो तरकीब बनाने की है, वो रेसिपी वो कदीमी है, वो आलात वक्त से तब्दील हो रहे हैं, जदीद हो रहे हैं, लेकिन तर्ज वही है। मसलन उड़ना परिंदे के काम है, सही, परिंदा, परिंदा खुदा ने पहले वक्त से जब से जानवर बनाए हैं इंसान को दिखा दिया ये उड़ रहा है, आज उसी शेप पे एक जदीद दौर वक्त के मुताबिक उस परिंदे को ही उड़ाने वाली जहाज बना दिया गया। तो तर्ज और वो जो विजन है, वो जो सोच है, वो कदीमी आ रही है, वो वक्त के साथ वो आलात में जो है वो बेहतरी और रोशनी और चमक आ रही है। तो मौलाना रूम रहमतुल्लाह ने फरमाया कि जो आलात हैं, अगर आपने किसी कीमियागरी के सोना बनाने के आलात अगर मोची के हवाले किए तो वो आपको सामने जो प्रोडक्ट है वो गोल्डन नहीं बना के देगा, वो आपको मोची जूता बना के देगा। तो आपने कहा कि सुनो, तालीम में तब्दीली सिर्फ एक शय की करनी है, इंस्टीट्यूट उन दीवारों का कोई भी इसमें काम नहीं है, उन किताबों का कोई कसूर नहीं है, वो जो तालीम आई है, वो जो वहां से जो सारा अखज़ जा आज तक हम तक पहुंच रहा है उसे तब्दील करने में तुम बहस न लगाओ, जो वो पढ़ा रहा है, जो वो सिखा रहा है, उस मुअल्लिम और उस उस्ताद और वो जो शेख बैठा है उसके अंदर तब्दीली की जरूरत है, जब वो सोना बनाना सीख जाएगा तो वो सोना बनाएगा, आलात वही है। तो मैं मुख्तसरन इससे कि जो शख्सियत है उस पे सारा यानी फोकस किया, सही। तो हमने क्या आते हैं इस तरफ के कुरान करीम में अल्लाह तबारक व ताला ने हमें फरमाया कि लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाही उस्वतुन हसना, कि अगर तुम्हें सोन कीमियागरी, तुम्हें अपने दिल को सोना बनाना है, तुम्हें अपने किरदार को गोल्डन बनाना है, अपनी फिक्र को गोल्डन बनाना है, तुम्हें हर शय में आला वैल्यू पैदा करनी है अपनी जात के अंदर, तुम एक कीमियागर जिसमें कोई ऐब नहीं, जो हुनर में कामिल है,
जो अपनी वफा में कामिल है, जो काम उसे सौंपा जाए तो वो काम खूब और हूबहू कर देता है, वो रसूलुल्लाह मेरा महबूब है। तुम्हारी जिंदगियां अगर तुम सोना बनाना चाहते हो, तुम खरे हो, तुम जो है वो एक पीतल हो, तुम तांबे हो, तुम पत्थर हो, तुम अगर किसी भी सूरत में इस वक्त हो, तुम्हें तश्कील देना उसका काम है, उसकी तरफ तवज्जो और उसकी बारगाह में जाना तुम्हारा। वो मेरा रसूल है। ए जहान, ए दुनिया के इंसानों सुन लो, वो कीमियागर मेरा महबूब है, वो आदम का भी सरदार है, वो नूह का भी सरदार है, वो इब्राहिम का भी सरदार है, वो यूसुफ जैसे हसीनों का भी सरदार है, वो मूसा कलीमुल्लाह कलाम करने वालों का भी सरदार है, वो ईसा रूहुल्लाह का भी सरदार है। सुभान अल्लाह। नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे मसलन आप जिस फील्ड के अंदर एक्सपर्टीज, क्या आप उसके अंदर वाकिफियत ही नहीं रखते, तो फिर वो जो वो दर्स दे रहा है उसको आप कभी भी उसके सामने खड़े नहीं हो सकते, और उसको आप जो है वो सामने उसके खिलाफ नहीं खड़े हो सकते कि तुम ये गलत कर रहे हो, मैं ये जानता हूं, मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। आपने डॉक्टर्स के हवाले अस्पताल न किए तो इलाज कौन करेगा? सही। अगर आपने मसलन जो साइंटिस्ट हैं आज वो अपनी तहकीकात पे काम कर रहे हैं, उनके हवाले अगर उन इदारों में से उनको निकाल दिया जाए तो ये जदीद टेक्नोलॉजीज कहां से आएंगी? अगर ये कंस्ट्रक्शन हो रही है, इंजीनियर्स को निकाल दिया जाए तो ये कंस्ट्रक्शन कहां, ये डिजाइन कहां आएंगी, ये इमारतें तामीर कैसे होंगी? तो जो जहां काम कर रहा है उसको वहां से मूव करने की नहीं, उस स्किल से अगर आप उसमें नहीं जानते तो उसके पास जाके सीखने की जरूरत है। तो अल्लाह तबारक व ताला ने जिस तरह हमें फरमाया कि जिंदगी अगर संवारना चाहते हो तो मैं तुम्हें एक ही जिंदगी की तरफ, मैं रब, मैं खालिक मालिक, तुम्हें पैदा करने वाला, एक जिंदगी की तरफ इशारा करता हूं, मेरे महबूब करीम की जिंदगी, मेरे महबूब की सीरत की तरफ मुतवज्जे हो जाओ। तो हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब नॉलेज की बात आती है, दर्स की बात आती है, एजुकेशन की बात आती है, उससे ही तो स्किल निकलते हैं। जब लर्निंग होती है, लर्निंग प्रोसेस, जब स्किल क्या होता है, लर्निंग प्रोसेस ही आपका उसके अंदर काम आता है और यूज होता है, उसको इंप्लीमेंट किया जाता है बस। तो आपको वो समझ आता है कि बाइक आपको कोई किताब गाड़ी चलाने के लिए दे, इसके अंदर ये टूल्स हैं, इसके अंदर ये डिवाइसेस हैं, इस तरह आपको कभी नहीं समझ आनी। जब आपको गाड़ी में बिठा के चलाना सिखाया जाएगा, इस्तेमाल कराया जाएगा, तो वो किताब एक तरफ रह जाएंगी, आप गाड़ी सीख जाएंगे। सही। वो आपका वालिद साथ बैठा हो, या वो आपका, वो उस सूरत में जो कीमियागर है या वो जो उस्ताद है, वो आपका दोस्त हो सकता है, आपका भाई हो सकता है, आपका वालिद हो सकता है, जो आपको सिखाता है। तो आपको हमेशा शेख, उस्ताद, मुअल्लिम की जरूरत रहती है, ये हमारी जरूरत है। बाज़ोकात वो अगर वो शैतान निकले, मसलन जब अल्लाह तबारक व ताला ने, देखे कुरान करीम में लफ्ज जिन पहले आया है, क्यों? क्योंकि इंसानों से पहले जिन की तखलीक हुई। वमा खलक्तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, हमने जिन और इंस को, इंसानों को अपनी इबादत के लिए तखलीक किया। सर, तो जिन पहले आए, तो जिन्नात में जब वो यहां थे तो अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें समझाने के लिए उनके अंदर उन्हीं की, जिन्नात की ही तखलीक, जो आग से बने हुए, अल्लाह तबारक व ताला ने वो पैगाम लेने वाले उनके पैगंबर भेजे कि तुम समझो। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी मदारिज नबूवत में लिखते हैं कि वो उन्होंने फसाद किया। सही। फिर उसके बाद उनमें एक जिन था, सही, उसका नाम इबलीस था। वो इन सब चीजों से अलहदा था, वो इबादत, सज्दे और वो अपने आप को बनाने में लगा था। जब वो अल्लाह तबारक व ताला की उस पर तवज्जा थी, उसे सेलेक्ट किया, वो ऊपर आया, जब पहले आसमान पे आया तो उसे लकब वली मिला। तो फरिश्तों ने उसकी एक्टिविटीज को देखा कि एक तरफ मुतवज्जा है, ये हमसे क्रॉस करेगा और ये दूसरे आसमान पे जाए, दूसरे पे गया, उसको जाहिद का लकब मिला। इस तरह देखा कि ऊपर से भी ऊपर जाएगा, ये वहां गया तो उसे आबिद का लकब मिला। इस तरह वो अलकाब मिलते गए, सबको पता था ये प्रोग्रेस करेगा, आगे जाएगा और आगे जाएगा, हत्ता कि फिरदौस जन्नत के अंदर दाखिल होगा। जब जन्नत में दाखिल हुआ
تو وہ جبریل, وہ سیدنا جبریل, سیدنا اسرافیل, سیدنا زرائیل, سیدنا میکائیل اور جنت کے فرشتوں ملائکہ ان کا استاد بن بیٹھا. صحیح, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بھی استاد اس سسٹم سے گزارا, فرشتوں کو بھی استاد تھا. لیکن وہ الگ بات ہے کہ استاد شیطان نکلے. بندہ استادوں کے پیچھے لہتا ہے پر بعض اوقات وہ استاد شیطان ہوتے ہیں. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک شیطان استاد دکھایا, پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا دیکھو اسکلز, اس کی عبادتیں, اس کی ریاضتیں, اس کی ظاہری شخصیت اور اس کی علم, اس تک نہ دیکھنا, میں نے تمہیں دکھا دیا. اب میں ایک اور استاد پیدا کرنے لگا ہوں جس کا نام آدم ہے. سبحان اللہ. صحیح, تو مقصد کے یہ فرق ہوتا ہے کہ وہ کس طرح ہے. تو میں آپ کو ایک اس میں مثال دوں. مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ اور استادی معرفت اور پہچان کراتا ہے, جسے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدس سرہ العزیز آپ نے فرمایا کہ قرآن کریم کے قریب ہو جاؤ. صحیح, تقربوا بالقرآن, قرآن کریم سے قریب ہو جاؤ. کیوں؟ تاکہ اس لیے کہ تم قرآن کریم سے, جن پر یہ قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے پیدا کرنے والے خالق نے نازل کیا ہے, اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو سمجھ سکو. جیسے بخاری شریف میں سیدہ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا, ان سے آ کے سوال کیا گیا کہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خلق اخلاق کیا تھا, اس کے بارے میں بیان فرمائیں. تو آپ نے اخلاق کے بارے میں بیان فرمایا, آپ نے فرمایا کہ اگر اخلاق مصطفیٰ کے بارے میں پوچھتے ہیں تو سنو, کان خلقہ القرآن, محبوب سید الانبیاء والمرسلین کا اخلاق پورا قرآن ہے. تو سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی فرماتے قرآن کے قریب ہو گئے تو تمہیں قرآن میں جو پھول جس کو خدا نے, جس کی مہک پورے قرآن میں پھیلائی ہے, وہ سید الانبیاء والمرسلین نظر آئے گا, وہ خوشبو آئے گی. صحیح, پھر فرمایا جب قرآن کریم سے آپ قریب ہوتے حبیب کریم تک پہنچیں گے, تو حبیب کریم تک جب پہنچیں گے تو وہاں سے وہ آقا کریم علیہ السلام کی زندگی, سیرت, جب سیرت آپ جس کی پڑھتے ہیں, جس سے آپ, کیوں, دنیا کے اندر کتنی بھی ہستیاں گزری ہیں, کتنے بھی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن مثلا میں آپ کو مثال دوں کہ جو فاؤنڈرز ہیں دنیا کے اندر بہت ہیں, صحیح, لیکن ہم جو ہے وہ قائد اعظم محمد علی جناح کو اتنا پیار کیوں کرتے ہیں؟ صحیح, ہماری نسبت ہے, ہم سے وہ قریب ہیں کہ وہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم بابا قوم ہیں. صحیح, ہم قوم ہیں تو وہ ہمارے بابا ہیں. صحیح, اب سیدنا محی الدین ابن عربی کی طرف آتے, وہ کہتے ہیں کہ جو شیخ ہوتا ہے وہ روحانی والد ہوتا ہے اپنے مرید کا. صحیح, یعنی اسے اپنے اس جو ڈسپل ہے اس کو, اسٹوڈنٹ کو ایز اے والد, ایز اے پیرنٹ اس کے ساتھ تعلق رکھنا, ایسے نہیں یہ چومو پاؤں چومو آؤ تم جو ہے وہ میرے چکر لگاؤ, نہیں, ایز اے والد اس کی اب ذمہ داری میں آ گیا کہ اس کی تربیت کرنی ہے, اس کو جو نہیں پتا اور جس سے آپ کو خدا ملا اسے اس کو سمجھانا ہے اور اسے اپنے خالق سے قریب کرنا ہے. صحیح, تو یہ جو ہے اس کی ذمہ داری ایز اے پیرنٹ ہو گئی کہ اس کا روحانی کیریئر سیٹ کرنا ہے. اس کا ابھی یہ جیسے والد اس کا کیریئر اس کی طرف متوجہ ہوتا ہے, فکر مند ہوتا ہے, تو شیخ کی یہ ذمہ داری ہے کہ روحانی اسٹیٹس بنانا ہے اس کا, اس کے قلب اور باطن کے اندر جو ایشوز ہیں, ایررز ہیں, ان کو کلیئر کرنا ہے. اور شیخ اگر اس مرحلے میں گزرا ہوگا, اس کی پاکیزگی اس کے اندر موجود ہوگی, وہ تقویٰ کو حاصل کر چکا ہوگا, وہ اپنے رب کی قربت کے بغیر نہیں رہتا ہوگا, اس کے اندر ایک دفعہ
बाबा से इसे किसी ने सवाल किया था तो वो मैं नोट करता हूँ ऐसी चीज़ें। तो किसी ने सवाल किया कि कल्ब का जारी हो जाना, दिल का, वो कैसा, यानी उसकी अलामत क्या है? अब कल्ब का जारी हो जाना, मसलन मन कान लहु कल्ब, कुरान करीम में कि ए हबीब, ये कुरान हिदायत उसके लिए है जिसके अंदर दिल है। अब आप देखो रब फरमा रहा है जिसके अंदर दिल। आप बताओ सबको, अबू जहल का भी जब जो है वो आप एक्सरे करें तो अंदर आपको पता चलेगा कि वो तो है, दिल तो है अंदर पूरी, आप देखें तो उसके अंदर ऑर्गन तो मौजूद है, लेकिन अल्लाह ताला इस सिर्फ गोश्त को जो अंदर मौजूद है इसे दिल नहीं, इसे नहीं। जब वो जारी हो, वो अपनी जिंदगी में हो, वो अपनी हयाती में हो, जिसने उसे पैदा किया है, जिसने इसको अपने लिए पैदा किया है, इस दिल में वो मौजूद हो तो फिर वो कंसीडर है कि ये दिल है अल्लाह के पास, रब्बुल आलमीन के पास। मसलन मसलन मिसाल मैं कहता हूं, ठीक है कि अगर आप में से हम में से कोई सिविलियन उठे और किसी एक पर्टिकुलर कराची में प्लेस को, अल्लाह करे पूरे वतन में अल्लाह ताला अमन व अमान पैदा करे, तो अगर किसी एक पर्टिकुलर प्लेस और एरिया को हम जो है वो स्पॉट करें और कहें कि यहाँ सबसे ज्यादा इंसाफ और अमन है, या कोई भी मसला नहीं है, यहाँ पे कोई सबसे ज्यादा महफूज है, ठीक है, तो सिविलियन आम जो बाशिंदा है, मकामी है, उसकी बात का इतना असर नहीं होगा, ठीक है। लेकिन जब किबला इकबाल साहब फरमाएंगे कि यहाँ पे सबसे ये महफूज है इलाका, तो फिर उसका वजन आ जाए। आप समझ गए, जब कमिश्नर साहब फरमाएंगे तो वो उसका वजन आ जाएगा, क्योंकि वो जानते हैं, उनके पास उस चीज का डेटा है, और हम सब इन पे एतमाद करके देख रहे हैं कि ये इस चीज की जिम्मेदारी लिए बैठे हैं और इन्होंने इस चीज को अंजाम करके नजर दिखाया है, रूनुमा किया है, तो फिर हम कहेंगे यस सर आप फरमा रहे हैं तो हम मानते हैं, ठीक है, क्योंकि वो मसूल हैं। यही सवाल इनसे होगा, तो वो जब कहेंगे तो वो उसी वक्त कहेंगे जब वो चीज होगी, सही। तो मैं मिसाल दे रहा हूं कि हर किसी की जो राय होती है वो उसके दर्जे के मुताबिक होती है, हर कोई जो कुछ बोलता है वो उसकी शख्सियत के ओहदे के मुताबिक बोलता है। मैं आपको मिसाल देता हूं, दिल के जिंदा, दिल का जारी होना, दिल का जिंदा रहना कोई भी कहे, लेकिन मैं आपको थ्योरी किसकी देता हूं, जो सारे अंबिया सारे रसूलों के सरदार हैं, और सरदार होकर भी फरमाते हैं कि अब कोई दूसरा तस्वुर भी नहीं करना कि कोई सरदार आएगा या इस ओहदे के साथ आएगा, यह सबसे बड़ा ओहदा मुझे है कि मैं खातमुल अंबिया। तो बुखारी शरीफ में आका करीम अलैहिस्सलाम इसी दिल के मुताल क्या फरमाते हैं। अब यह थ्योरी और ये जो है, क्योंकि उनको पता है कि इसकी कैफियत क्या है, और वो जो फरमाएंगे उसके बाद वो लास्ट वर्ड होगा, अब वहां मोहर लग जाएगी, बस नीचे कुछ नहीं लिखा जाएगा, स्टैंप होगा लास्ट, वो लास्ट वर्ड आका अलैहिस्सलाम से आगे कोई नहीं। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लज़ी यज़कुरु रब्बहु वल्लज़ी लम यज़कुर रब्बहु कमिस्ली हय्यिन व मय्यितिन। सही बुखारी शरीफ की हदीस है, जो शख्स अपने रब का जिक्र नहीं करता उसका दिल वो मुर्दा के, दिल नहीं वो मुर्दा की मिसल है, और जो अपने रब का जिक्र करता है वो जिंदा और हय के, जिंदा और हयात की मिसल। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसिया, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह तबारक व तआला जो है वो तो मकसद में आखिर में बस ये एक महबूब सुबहानी और हमें और शेख कैसा होना चाहिए। मैं इस पर भी एक सईदना शेख अब्दुल कादर जीरानी, क्योंकि उनकी नस्बत से इस वक्त जो है वो महफिल का, और वो दरस कुरान भी उसी में हम समझेंगे, कुरान करीम जिस शख्सियत की तरफ हमें जो है हमें मुतवज्जह किया गया है, तो हाँ वो बात के कुरान से करीब हो ताकि आप कुरान करीम के ज़रिए अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हो। और मैं वो मिसाल दे रहा था कि आप जब किसी भी शख्सियत को पढ़ते हैं तो शख्सियत तो बहुत है, लेकिन हम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को क्यों पढ़ते हैं,
कि वो हमसे करीब हैं, ठीक है, वो हमारी कौम, हम उनकी यानी एज अ औलाद ये कौम उनके एहसान मंद। तो आका करीम अलैहिस्सलाम शेख अगर वो उसका मुरीद, उसका मानने वाला, उसके साथ उसका शागिर्द, उससे तरबियत लेने वाला, वो उसकी बच्चे की मिसल है और वो वालिद की मिसल है, तो सरकार अलैहिस्सलाम सैयदुल अंबिया है और ये उम्मत जो उम्मत पूरी मुरीद है तो वो शेख आजम हुजूर अलैहिस्सलाम, मुर्शिद आजम आका करीम अलैहिस्सलाम। सही, तो जब हम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हमारी सिर्फ कौम में, हमारे इस पाकिस्तान में, उन्होंने ये पाकिस्तान हमें दिया, ये उनका एहसान है, तो हम उनकी सीरत को सबसे ज्यादा पसंद करते हैं, प्यार करते हैं और पढ़ते हैं, करीब होते हैं, करीब होते हैं। सही, और कोड करते हैं, यानी हमारी गुफ्तगू में ऐब नहीं होता जब हम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जिक्र कर दें, उनकी कोई कोटेशन बयान कर दें, उनकी कोई मिसाल दे दें, कोई ऐब नहीं होता, हम किसी भी महफिल में बैठे हों कर सकते हैं बयान, हमें फख्र होता है। तो जब वो सिर्फ पाकिस्तान देने वाले, उनसे हमारे दिल इतने करीब हो गए जिन्होंने हमें सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि जिन्होंने हमें पहले तो इस्लाम दिया, ईमान दिया, रमजान दिया, कुरान दिया और हमें हमारा पैदा करने वाला खुदा, उस खुदा का तारुफ दिया। सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। तो हाउ डीपली वी शुड बी यानी करीब टू सैयदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप अगर इस चीज को अगर हम गौर करें, और मैंने एक वाकया पढ़ा था अरब में, मशहूर एक सखी था जिसका नाम हरम बिन सिनान था, वो सबसे बड़ा सखी माना जाता था, और हातिम ताई और हरम बिन सिनान के दरमियान में यानी कि वो जब बैठते थे तो वो एक दूसरे के सामने उनकी बात की थी कि हातिम बड़ा सखी था या हरम बिन सिनान, इस तरह उसको जिक्र किया जाता। उसकी सखावत का चर्चा सुन के एक अरब का शायर वो उसे मिलने गया, जब वो मिलने गया तो बयां करता है मैंने उसे सलाम किया, जब मैंने उसकी दरबार में सलाम किया तो सलाम के बदले में उसके पास एक गुलाम था, उसने आज़ाद करके मुझे दे दिया, जवाब में ये उसने अमल किया, फिर दोबारा सलाम किया मैंने, दोबारा सलाम पे उसने एक और गुलाम को आज़ाद किया और वो मेरे हवाले किया, जवाब नहीं दे रहा और ये सखा का मंजर दिखा रहा है, फिर दोबारा सलाम किया तो उसने एक घोड़ा दे दिया, दोबारा किया एक ऊंट दे दिया, मुझे हया आई और मैं वापस चला गया। और उस शायर कहता है कि मैंने ऐसी सखा न देखी। जब मैंने ये वाक्या पढ़ा तो फिर मैंने सोचा कमाल है, अजीब, एक अरब का ये यानी कि इस्लाम से पहले गुजर गया, वो हरम बिन सिनान अपनी सखा के अंदर इतना बड़ा था कि उसे कोई सलाम करता तो बदले में वो गुलाम आजाद करता, ये उसकी सखा थी। तो फिर मैं सोचने लगा अल्लाह अकबर। फिर बुखारी शरीफ की वो हदीस अक्सर बाबा साहब भी फरमाते हैं, बयान फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने ये सवाल किया था कि सबसे बड़ा सखी कौन है, तो फरमाया सहाबा ने कि अल्लाह और अल्लाह का रसूल जानता है, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया दुनिया में सबसे बड़ा, कायनात में तो रब है, रब के बाद सबसे बड़ा सखी मैं रसूलुल्लाह। तो मैंने कहा कि अल्लाह के बाद जो सखी है, जब हरिम को कोई सलाम पेश करे तो वो हरिम सखी में इतना था कि गुलाम आजाद करे। तो फिर एक मैंने वहां बैठे थे तो जाहिर है वो एक सोच थी तो एक शेर आ गया, तो वो शेर मैंने उस वक्त लिख दिया कि ये बरकत है कि ये एक बात समझ आई अल्लाह की फजल से, मैंने लिख दिया। तो वो शेर ये था, कुल्लमा लिल हरिम सल्लम तयूतिक असीर, कुल्लमा लिल हरिम सल्लम तयूतिक असीर, मलाताओ फिसला लिशफी यौमल कबीर। उसमें यह था कि अगर कोई भी हरिम को सलाम पेश करता तो उसके बदले में वो गुलाम आजाद करता, तो फिर इब्राहिम
खुद को मुतवज्जे होके मैंने कहा कि बेदार हो, फिर तुझे हजार हाँ रोका जाए कि दुरूद ना पढ़, सलाम ना पढ़, तो जान ले हरम पे कोई सलाम पढ़ता है तो उसको वो गुलाम आजाद करता है, हबीब पे सलाम पड़ेगा वो तो वो आजाद कराने वाला है, क़यामत में कोई शफाअत नहीं करेगा, हबीब आजाद कराएगा। माशाल्लाह माशाल्लाह।